मालिक के घर जाने का कोई समय नहीं होता, मालिक को सपोर्ट करने वाला कोई मैनेजर नहीं होता और मालिक को मिलने वाला कोई फिक्स सैलरी या रेम्यूनरेशन नहीं होता। अगर आपको मालिक बनना है तो आपको समझना पड़ेगा कि सबसे पहले तो आपको अपने बिजनेस का, अपने धंधे का सबसे बड़ा नौकर बनना पड़ेगा, सबसे बेहतरीन नौकर बनना पड़ेगा।